Hey, I am first year medical student and currently pursuing my MBBS from GMC Basti, Common Medical College, Basti. So currently it's 9:30, 1st of November, and I'm sitting in the hostel room. So that means the medical college has been opened in Uttar Pradesh. Yeah. So we received a notice from our college that there will be classes, practicals, and then an exam in few months. So for that, we really need to travel a lot and came to the college for continue our studies. Also, we are not promoted into the next class or into the next year of our course, that is MBBS. Okay, so we have to give an exam for that. Hopefully, we have 2 months to study for that thing. And I just wanted to inform you and let you know that what new things are happening here and how this period is changed from the period earlier, pehle kya cheeze hoti thi aur abhi kya cheeze ho rahi hain. How life in such environment is different from pre-COVID era. You know, there's a lot of difference between pre-COVID era and then in between the COVID era. तो पहले क्या था कि हमारे यहाँ पे जो यहाँ का जो बॉयज़ हॉस्टल है वहाँ पे हर एक कमरे में 2 बच्चे को अलॉट किया गया था. लेकिन अब क्या है, क्योंकि कोरोना को देखते हुए 1 ही बच्चे को अलॉट किया गया. पर उससे भी पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आखिर कैसे जो है कि हमें यहाँ पे एंट्री मिली. ठीक है, या वी हैड टू लुक फॉर थ्री थिंग्स. फर्स्ट बीइंग व्हाट योर कोविड टेस्ट नेगेटिव, इधर एंटीजन RT-PCR और एनी अदर टेस्ट, राइट? इट शुड बी नेगेटिव. सेकेंड, यू नीड टू हैव कंसेंट लेटर फ्रॉम योर फादर और फ्रॉम योर पेरेंट, इधर फ्रॉम मदर एंड फादर. एंड यू ऑल्सो नीड टू हैव आरोग्य सेतु ऐप इंस्टॉल्ड इन योर ऐप्स. एंड यू ऑल्सो हैव टू सबमिट फोटो कॉपी ऑफ योर आधार कार्ड, the photocopy of your ID, that is Aadhaar card. So after verification of all these 3 or 4 steps, you are finally allowed to enter into the medical college. So this is how the first days I entered into my hostel room after almost 8 months, and I saw it's like 2 chaos and mess all around, and it took me almost 5 to 6 hours to clean the whole room. It's pretty clean and everything's working fine conditions. I just met with my old books again and it was really amazing experience. So this is 3 p.m. afternoon and we are in the district hospital Basti. This place is 2.5 kilometers away from railway station and approximately 3 kilometers away from OPEC Hospital Cali, which is associated to Government Medical College Basti. And Basti Medical College is approximately 9 kilometers away from this place. So we are here for our COVID test. तो COVID test करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ से एक पर्ची कटानी पड़ेगी, जैसा कि आप देख सकते हैं लिखा हुआ है यहाँ पे पंजीकरण काउंटर. उसके बाद फिर आपको सैम्पलिंग करानी होती है. तो सैम्पलिंग आप कहाँ से कराएंगे, तो लेके चलते हैं आपको वहाँ पे. COVID sampling desk, as you can see, it's written here. Isolation ward, next thing. Here the doors are closed. Actually, we are a little late. But your samples is taken from this isolation ward, as you can see here. And after that, here rapid antigen test is done for COVID. And after collection of your data or sample, you can download the results at this website, as you can see here. And after that, what this government hospital helps you, if you don't have any mobile access or any internet, you can also see either you are positive or negative on the, it's like a bulletin board. As you can see here, they have the results pasted on this wall. And this is the result list of 2nd of November. And let me ask my friend, what is the timing for
फ्रॉम व्हेन टू व्हेन द सैंपल इज कलेक्टेड एंड सैंपल इज लगभग द सैंपलिंग कलेक्ट की उसके बाद एक घंटे बाद रिजल्ट है okay. उसके बाद आप नेट से पूरा डाउनलोड कर सकते हैं ओके सो यू कैन डाउनलोड द रिजल्ट्स आफ्टर 1 आवर सो दिस इज अ वेरी फास्टेस्ट टर्न फॉर कोविड But at the same time, I decided to cut my hair to change my look because I get bored from such type of look. Fussy type. Fussy. Exactly. और कोई change? नहीं माँ हाँ मेरी आवाज़ चेंज हो गई है बाय छोड़ो तुम बाकी तो नहीं पता खराब मत करो हाँ और पहले मैं इससे कोरोना से पहले नहीं लॉकडाउन से पहले मैस में नहीं गर्ल हॉस्ट में पानी आता था अब नहीं आ रहा सो एज यू कैन सी एवरीवन इज़ वेयरिंग मास्क इन द कैंपस एंड ऑल्सो मेंटेनिंग प्रॉपर डिस्टेंस बिटवीन दैम सो दैट टू बी सेफ एंड स्टे प्रोटेक्टेड ऑल्सो ही इज़ माई फ्रेंड His name is Yas and he's a really nice guy. So this is 3rd of November, 8 p.m. और मैं कैफेटेरिया में बैठा हूँ पहले ये एरिया काफ़ी क्राउडेड होता था पर अब नहीं है बिकॉज जो अभी हम यहाँ पे खाना खाने आते थे फॉर डिनर बट अब हम अपने रूम में ही फूड पैकेट्स रिसीव कर रहे हैं इसकी वजह से जो है फ्रेंड्स के साथ इंटरेक्शन काफ़ी कम हो गया है और बट स्टिल हम जैसे बाहर आते हैं पानी वगैरह के लिए सो वी मेट देम एंड वी हैड जनरल एंड वेरी फनी एंड अमेजिंग एक्सपीरियंस एंड कन्वर्सेशंस विद देम सो दिस इज समथिंग विच वी वर रियली मिसिंग व्हेन वी वर इन आवर होम बट नाउ आफ्टर मीटिंग विद द फ्रेंड्स आफ्टर 8 months इज रियली फील सो सैटिस्फाइंग एंड सीइंग देम अगेन इज समथिंग रियली रियली अमेजिंग Also, one new thing that has happened that we are not having any theory classes, so we are only having practical classes. So today I had a hematology lab and also in clinical physiology lab, we were taught to examine the cranial nerves number 1 and 2. And in hematology, we were doing the practicals of total leukocyte count. कुछ चीज़ें जो बदनी हैं उनमें अब तो काफ़ी कॉमन सी हो गई हैं जैसे कि मास्क हर जगह कंपलसरी हो गया है एंड आपको क्लासेस में भी अपने हाथ को बार बार सैनिटाइज़ करना होता है और पहले हम लोग जैसे एक बेंच पे 2 स्टूडेंट्स बैठते थे लेकिन अब एक ही स्टूडेंट बैठ रहा है और वो भी जिगजैग फैशन में कि ताकि एक प्रॉपर डिस्टेंस उनके बीच में मेंटेन किया जा सके ऑल्सो प्रैक्टिकल्स क्लासेस में भी डिस्टेंसिंग को मेंटेन करने के लिए स्टूडेंट्स को स्मॉलर ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है ताकि एक बार के लिए स्मॉलर ग्रुप ऑफ स्टूडेंट ही प्रैक्टिकल क्लासेस में प्रेजेंट हो सो दिस वाज माय एक्सपीरियंसेस ड्यूरिंग फर्स्ट 3 डेज इन कॉलेज एंड लेट्स सी हाउ आगे कैसा होता है एंड आई विल ट्राई टू टॉक टू माय अदर फ्रेंड्स एंड और उनके साथ भी नए वीडियोस बनाने की कोशिश करूँगा और आपको बताना के चाहूँगा कि कैसे चीज़ें यहाँ पे हो रही हैं तो अगर आप जानना चाहते हो कि यहाँ का एनवायरनमेंट कैसा है और कैसी चीज़ें हैं तो चैनल्स के साथ जुड़े रहिए एंड स्टे ट्यून्ड और हम कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट वीडियोस कुछ ही दिन में अपलोड करें यू नो तो ये मेरे पहले कुछ एक्सपीरियंसेस थे ड्यूरिंग फर्स्ट 3 डेज इन कॉलेज एंड आई होप कि अब चीज़ें जो हैं कि बेटर होना शुरू हों एंड वी रियली वॉन्टेड टू अब थोड़ा सा अगले साल में जाना भी चाहते हैं बिकॉज काफ़ी लंबा हो गया हमारा फर्स्ट ईयर सो दिस इज इट विद दिस वीडियो लेट्स सी व्हाट कम्स अब आगे क्या होता है प्लीज़ डू सब्सक्राइब द चैनल एंड यू कैन फॉलो मी एट ऑल द सोशल मीडियाज इंक्लूडिंग इंस्टाग्राम फेसबुक @TRTVSAGAR